आज मैं काफ़ी ज़्यादा लेट हो गया। राम राम गाइस, मैं आया शाम के टाइम अपने डेयरी फार्म पे, तो देखा तो मिल्किंग अपना स्टार्ट हो गया था, जो कि एक गाय मिल्किंग उसका पूरा हो चुका था। तो देखा, मैं भी थोड़ा काम में हाथ बैठाया, बाकी मैं भी थोड़ा काम किया और देख सकते हो कुछ इस तरीके से अपना मिल्किंग हो रहा है। एक गाय को 2 जनी धोने में लग चुके हैं, क्योंकि हम लोग आज काफ़ी लेट हो चुके हैं। और उधर देखिए बाबा जी खेत में थोड़ा काम कर रहे हैं। बाकी कुछ इस तरीके से अपना नज़ारा है, किस इस तरीके से व्यू है। तो दूध देने के लिए हम बुलेट का देखें पेट्रोल, तो भाई पेट्रोल इसमें बहुत ही कम था, मतलब पेट्रोल ना के बराबर था। और इसी के साथ हम वीडियो को एंड करते हैं।